हेलो दोस्तों, एसजी मेडिसिन में आप सभी का स्वागत है। अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए हम लोग बात करेंगे आज ड्राई कफ सिरप के बारे में। कितनी प्रकार के सिरप होते हैं जो ड्राई कफ में आते हैं और किस किस बीमारियों में इसका उपयोग होते हैं, इसके कितने डोज होते हैं, इसके कितने साइड इफेक्ट होते हैं, यह सारी बात इस वीडियो माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे। मेकाबेरी सिरप, रेक्सकॉफ डीएक्स, कोरेक्स डीएक्स, जेडेक्स सिरप, बेनाड्रिल सिरप, आस्थाकाइन डीएक्स सिरप, कोफ्लेक्ट सिरप, टोरेक्स सिरप, कॉस्फिल्स सिरप और इसका कॉम्पोजिशन क्लोरोफेनार्मिन, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन, फेनलिफ्रिन होता है। ये सब का उपयोग हम लोग सूखी खांसी में, एलर्जी में, सर्दी जुकाम में, धूल के कारण एलर्जी में, फ्लू में, गले में सरसराहट को ठीक करना, आँख से पानी आना उसे ठीक करना, ऊपरी श्वसन तंत्र के संक्रमण को ठीक करना, ब्रोंकाइटिस को ठीक करना, सर्दी को ठीक करना, कफ को ठीक करना और भी कई तरह के खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। इसका डोज 12 साल से अधिक उम्र के बच्चे के लिए खाना खाने के बाद सुबह 5 ml और रात को खाना खाने के बाद 5 ml दिया जाता है। और एडल्ट के लिए 10 ml सुबह खाना खाने के बाद और रात को 10 ml खाना खाने के बाद दिया जाता है। यह दवा लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि यह सिर्फ बीमारी को देख कर यह सिरप का डोज अधिक या कम किया जा सकता है और इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि कब्ज बनना, लूज मोशन होना, वोमिटिंग होना, चक्कर आना, शरीर में दाना होना और भी कई तरह के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ऐसे में आप अपने निजी चिकित्सक में जाकर तुरंत संपर्क करें। और मैं जो वीडियो बनाता हूँ केवल जानकारी के लिए वीडियो बनाता हूँ, ऐसा नहीं कि आप जो वीडियो में बताता हूँ उस वीडियो के माध्यम से आप सिरप को ले, ऐसा गलती कभी ना करें। जब भी आप ले तो अपने डॉक्टर के सलाह पे या देख कर में ही यह सिरप या दवा को ले।